नो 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 नो, ये बुलडोजर जा रही है यार। ये बुलडोजर तो, ओ यार ये तो टैंक के पास में जा रही है। ओ भाई टैंक, मुझे लगता है कि टैंक की और इसकी साथ लड़ाई होने वाली है। ओ यार ये तो टैंक को धकेल रही है हमारी बुलडोजर तो यार। बुलडोजर तो जीतने वाली है। ओ भाई टैंक को गिरा दिया है यार। वो टैंक तो गिर गया है। और भाई अब ये बुलडोज़र कहाँ पर जा रहा है तो चलो देखते हैं। अरे यार मेरे ख्याल से तो बुलडोज़र इसकी मदद भी कर रहा है मेरे ख्याल से उठने की। तो यार ये बुलडोज़र मेरे ख्याल से इस टैंक को उठाना भी चाहता है। तो भाई चलो देखते हैं कि ये किस तरीके से उठाता है। ओ भाई इसने तो इस टैंक की मदद कर दी है और ये बुलडोज़र कहीं पर जा रहा है अब। यार चलो देखते हैं कहाँ पर। ओ भाई यार टैंक तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा हमला कर रहा। ओ यार घेर दिया इसे तो हमारे बुलडोज़र को। यार हमारे बुलडोज़र को तो टैंक ने घेर दिया है। और अब आता है यार ये दूसरे वाला बुलडोज़र। ये मेरे ख्याल से मदद करेगा हमारे बुलडोज़र की उठने के लिए। तो यार इसने हमारी मदद कर दी है तो इसके लिए एक थैंक यू करना है और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, ठीक है। और ये अपने साथ में इसे कहाँ पर लेकर जा रहा है, मुझे लगता है कि ये अपने घर पर इसे लेके जा रहा है। इसे आज इसकी पार्टी दे रहा होगा। तो चलो भाई यार इसकी पार्टी को हमने कबूल किया है और अब हम चलते हैं दूसरी वीडियो में। ओ नो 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 यार, यहाँ पर तो बहुत सारे बम रखे हैं और अब ये हमारा बुलडोज़र इन बम को ठा कर कहीं सेफ जगह पर रखाएगा। तो चलो भाई पहले इस वाले बम की बारी है। तो चलो भाई बुलडोज़र को पहले हम पीछे की तरफ लेकर चलते हैं और अब फिर आगे की तरफ लेकर चलते हैं। ओ भाई यार ये क्या है, ये तो मुझे एक बड़ी बाइक लगती है। अरे हाँ यार ये तो बहुत ज़्यादा बड़ी बाइक है। इस बाइक की डिक्की में हम इस बम को रख देते हैं। तो चलो यार हम इस बम को उठाते हैं और इसकी डिक्की में रख देते हैं, यानी कि बाइक की डिक्की में रख देते हैं। तो चलो भाई हमने यहाँ पर बम को अच्छी तरीके से रख दिया है। अब हम बुलडोज़र को लेकर चलते हैं और जो बाकी के बम हमारे बचे हुए हैं उन्हें भी हम उठा कर लाएंगे और सभी को एक एक करके इसके अंदर रख देंगे। तो अब कौन से बम की बारी है यार? हाँ चलो इस वाले बम को अब हम यहाँ पर बुलडोज़र के आगे वाले डिब्बे में रख के और हम इसे अब बाइक की डिक्की में रख देंगे। तो बुलडोज़र पीछे जा रही है और भाई अब बुलडोज़र यहाँ पर से इस बम को यहाँ पर रख देगी। तो चलो भाई बम को उठाते हैं। तो बम को उठा लो यार। तो बम को उठाने के बाद में हम इसको डिक्की में रख देंगे और यार हम इसे सेव करना है हमें इसे। तो चलो भाई बुलडोज़र को फिर पीछे लेकर चलो, क्योंकि अभी तो यार 2 बम और बचे हैं। तो चलो यार चलो चलो चलो, अभी तो यहाँ पर एक बम को और उठाना है। अरे यार ये क्या है रंग बिरंगा? चलो भाई पहले इसे ही उठाते हैं। तो भाई अब हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं, थोड़ा सा आगे को जाएंगे। ओ यार हमारी गाड़ी यहाँ पर आ चुकी है, यानी कि बाइक की डिक्की में अब हम इसे रख देंगे। तो चलो हम इसे बाइक की डिक्की में रख देते हैं यहाँ पर। चलो अब हमने इसे सेफली यहाँ पर इसे अच्छी तरीके से रख दिया है और अब हम अपने बुलडोज़र को लेकर चलते हैं वापस वहीं पर, क्योंकि अभी वहाँ पर 2 बम और बचे हुए हैं। तो चलो यार अभी ओ यार ये वाले बम को चलो हम रख लेते हैं और अब हम अपने बुलडोज़र को वापस लेकर चलते हैं। चलो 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 अपने बुलडोज़र को आगे लेकर चलते हैं। ओ यार ये गाड़ी तो आ गई है। तो चलो भाई हम इसे भी पीछे की डिक्की में रख देते हैं। तो चलो हमने यहाँ पर इसे अच्छी तरीके से रख दिया है। ओ नो यार बुलडोज़र तो हमारा थोड़ा सा इसकी हालत ख़राब लग रही है। तो चलो हम एक बम और बचा है केवल, उसे भी लाकर इसकी डिक्की में डाल देंगे। तो चलो यार इस बम को भी उठाकर हम डिक्की में डाल देते हैं। तो चलो हमने यहाँ पर इस बम को भी उठाकर डिक्की में डाल दिया है। ओ नो नो नो, चलो इसे जल्दी जल्दी लेकर चलो। हाँ भाई ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो चलो हम इसे डिक्की में डाल देते हैं। हाँ भाई हमने तो बहुत बढ़िया काम करा है। तो डिक्की एकदम पूरी अच्छी तरीके से भर गई है। और अब यार ये जो हमारा बुलडोज़र है ये कहाँ पर जा रहा है? ओ यार ये तो एक बहुत बड़ी वाइट कलर की कार है। ओ नो, क्या अब इसकी टक्कर होगी? तो बुलडोज़र की और कार की टक्कर होने वाली है। भाई कौन जीतेगा? तो चलो, ओ यार हमारे बुलडोज़र ने उस कार को पटक दिया है। ओ भाई साहब हमारा बुलडोज़र तो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर निकला यार। तो बुलडोज़र अब कहाँ पर जा रहा है? ओ चलो ये तो देखने वाली बात है। तो भाई हमारा बुलडोज़र कहीं पर जा रहा है। तो चलो देखो भाई बुलडोज़र हमारा कहाँ पर जा रहा है। ये तो मेरे ख्याल से उसी बाइक के पास जा रहा है जहाँ पर हमने बम रखे थे। ओ यार मुझे तो लगता है कि ये बुलडोज़र बाइक के ऊपर बैठ जाएगा। अरे हाँ यार ये तो बुलडोज़र इस बड़ी वाली बाइक के ऊपर बैठ चुका है। ओ भाई यार ये तो बहुत ज़्यादा शानदार लग रही है। अच्छा ओ यार यहाँ पर तो बहुत सारे मिट्टी के ढीले हैं। अब ये क्रेन क्या करेगी? ओ ये क्रेन तो यार सभी मिट्टी के ढीलों को हटा रही है, परंतु इस क्रेन से हटाया नहीं जा रहा है। तो चलो भाई देखते हैं कि क्या होता है।
और यार यहाँ पर तो ये मट्टी के ढीलों को सभी को हटा दिया है इस क्रेन ने। ये क्रेन तो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल लग रही है मुझे। अरे हाँ भाई, बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है ये क्रेन तो भाई। अब ये क्या कर रही है, अरे बहुत सारे मट्टी के ढीलों को अपने अंदर ये ले रही है, क्योंकि इसे बहुत सारी मट्टी को जमा करना है, क्योंकि तभी तो ये एक अच्छा खासा पुल बना सकती है ना। तो चलो अब ये क्रेन ये मट्टी को लेकर जा रही है। ओ नो, तो चलो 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 चलो। और यार यहाँ पर तो ये जेसीबी भी खड़ी थी, तो भाई यहाँ पर मट्टी को पलट दो अब। ठीक है, तो हमने यहाँ पर मट्टी को उतार। अरे यार एक छोटे वाला तो रह ही गया। अरे छोटे वाले को भी उतार दो यार। हाँ तो चलो भाई, ये छोटे वाली मट्टी को भी हमने यहाँ पर उतार दिया है। और अब हम अपनी जो क्रेन है उसे पीछे की तरफ लेकर चलते हैं। और यार यहाँ पर अभी तो बहुत सारी मट्टी बची हुई है, तो चलो यार यहाँ पर हम और भी मट्टी को अपने साथ में रख लेते हैं, क्योंकि यार हमें बहुत सारी मट्टी को इकट्ठा करना होगा। तो चलो भाई हम अपने क्रेन को, अरे यार हमारी मट्टी तो गिर गई है, चलो दोबारा उठाकर हम इसे रख लेते हैं, क्योंकि यार हमें अभी बहुत सारा काम करना है। तो चलो हम अपनी क्रेन को लेकर चलते हैं। अरे यार हमारी क्रेन तो मुझे लगता है यार मट्टी को यहाँ पर रख दिया है, हमारे पास भी काफ़ी मट्टी हो चुकी है। अरे यार ये क्रेन, और ओ यार हमारी क्रेन तो गिर चुकी है यार, अब इसे कौन उठाएगा। ओ तो चलो देखते हैं आगे। अरे यार बुलडोज़र आ रहा है शायद इसकी मदद करने के लिए, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। चलो यार बुलडोज़र भाई हमारी क्रेन की मदद कर दो। अरे यार ये तो तैयार हो गए हमारी क्रेन की मदद करने के लिए। ओहो भाई उठा दे यार। अरे भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद बुलडोज़र भाई, क्योंकि आपने हमारी क्रेन की बहुत ज़्यादा मदद करी है। तो चलो भाई अब हम अपनी क्रेन में यहाँ पर मट्टी रख लेते हैं। और अब इस मट्टी को वापस लेकर चलते हैं, क्योंकि यार अभी हमें बहुत सारी मट्टी को इकट्ठा करना है। तो चलो भाई हमने यहाँ पर इस मट्टी को डाल दिया है। ओ भाई हमने तो आज बहुत ज़्यादा मेहनत करी है, तो इस मट्टी को हमने यहाँ पर डाल दिया है और क्रेन को हम वापस लेकर चलते हैं अब। तो चलो मैं क्रेन को मोड़ लेता हूँ और अभी हम यहाँ पर लेकर चलते हैं। तो चलो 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 क्रेन, अब चलते हैं हम। और भी मट्टी लानी है, क्योंकि अभी हमें बहुत सारा काम भी तो करना है। और यार अभी तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मट्टी रखी हुई है, तो चलो। और यार ओ हमने तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मट्टी को जमा कर लिया है, अब हमारे पास में बहुत ज़्यादा मट्टी हो चुकी है। तो यार अब बारी आती है किसकी, अब ओ भाई अब मेरे ख्याल से, और यार ये तो वही टैंक है जो कि मट्टी को तोड़ता है। और यार मेरे ख्याल से तो ये फिर से मट्टी को तोड़ देगा। अरे हाँ भाई इसने तो फिर से मट्टी को चूरा चूरा कर दिया। तो चलो भाई अब बारी आती है इस मट्टी को प्लान करने की। तो चलो टैंक भाई हमारी मट्टी को प्लान कर दो यार, क्योंकि हमें यहाँ पर सड़क बनानी है। तो चलो भाई जल्दी जल्दी आप इसे प्लान कर दो, क्योंकि हम तभी तो इसके ऊपर सड़क बना सकते हैं। तो चलो भाई ये काम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अरे बुलडोज़र भी आ गया है भाई, आपका क्या काम था। अच्छा आप भी यहाँ पर प्लान कर रहे हो, यानी कि मट्टी को एकसार कर रहे हो, क्योंकि तभी तो यहाँ पर गाड़ी चल सकती है। तो चलो भाई ये तो आप बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हो बुलडोज़र भाई। तो चलो भाई आपका काम यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। अब बारी आती है यहाँ पर क्रेन की। तो क्रेन भाई अब क्रेन को क्या करना होगा, तो क्रेन कहाँ पर है यार, क्रेन को बुलाओ, क्योंकि अब तो उसी का काम बचा है बस। अरे भाई ये यहाँ पर मट्टी को इकसार कर रहे हो आप यार, ये क्रेन आ चुकी है, क्योंकि अभी तो इसकी बारी आई है ना, क्योंकि मट्टी को इकसार तो इसे ही करना होगा, क्योंकि हम हमेशा क्रेन से ही मट्टी को इकसार करते हैं। तो चलो भाई क्रेन तो अपना काम बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से कर रही है। तो भाई इस वीडियो के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनती है, और आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो धन्यवाद, टाटा बाय बाय।